বিরতির পর স্বাগত দু হাজার তেইশ সালের রথযাত্রার সে কালো দিন এখনো ভুলেনি রাজ্যবাসী আবারও আসন্ন রথযাত্রা তাই এবার রথযাত্রার আগে সতর্ক করতে প্রশাসনের পক্ষ থেকে একটি গুরুত্বপূর্ণ বৈঠকের আয়োজন করা হয়েছে জানা গেছে এবছর রথ নিয়ে সতর্ক করতে প্রশাসন সেই গুরুত্বপূর্ণ বৈঠকে উপস্থিত ছিলেন বিভিন্ন সংস্থার কর্মকর্তারা বিভিন্ন মন্দির থেকে শুরু করে বিভিন্ন প্রতিষ্ঠানের কার্যকর্তারা কর্মকর্তারা আর এই গুরুত্বপূর্ণ বৈঠকে একাধিক বিষয় নিয়ে আলোচনা হয় অর্থাৎ রথ আশ্রয় কি কি নিয়ম নির্দেশিকা রয়েছে সমস্ত বিষয়ে অবগত করানোর জন্যই এই গুরুত্বপূর্ণ মিটিং করা হয়েছিল যেখানে উপস্থিত রয়েছে পশ্চিম জেলা কার্যালয়ের হয় এই বৈঠক উপস্থিত ছিলেন পশ্চিম জেলার জেলা শাসক বিশাল কুমার এই বৈঠক থেকে কি বলছেন তারা শোনাবো इस बार सात तारीख से लेके और सोलह तारीख तक रथ यात्रा का जो प्रोग्राम होगा इसमें हमारे अगरतला सिटी में लगभग छह ऑर्गेनाइजेशंस पार्टिसिपेट करेंगे इसमें मेजर है जगन्नाथ बारी और स्कॉन टेम्पल कल हमने सभी स्टेक होल्डर्स के साथ एक मीटिंग करी जिसमें टी पुलिस ट्रैफिक पुलिस पीडब्ल्यूडी, हेल्थ फायर सर्विस और बाकी जितने भी और एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट हैं सबके लोग थे और गत साल पिछले साल जो समस्याएं कई जगहों पे देखी गई खासकर कुमारघाट में तो प्रशासन ने अपनी तरफ से स्टर्न वार्निंग भी दी है ऑर्गेनाइजर्स को और प्रशासनिक तरीके से भी हम लोग एश्योर करेंगे कि कोई भी अप्रिय घटना ना हो इसके लिए पुख्ता इंतजाम किए गए हैं जिसमें हम लोग जो भी रथ है अथवा जो भी उनमें शामिल होने लोग हैं उनसे रिलेटेड सिक्योरिटी रिलेटेड जो है वो देखा गया है और टी और फायर सर्विस को भी आ, हमने इंस्ट्रक्शन दिए हैं जैसे टी उन सभी रोड नेटवर्क्स में तारों को देखेगा कि उनमें से कोई तार एक पर्टिकुलर हाइट पे हो आ, रथ की हाइट भी फिक्स की गई है पाँच मीटर और सभी रथों की जांच पी और टी के माध्यम से होगी ताकि किसी भी रथ में आ, मेटल का इस्तेमाल बहुत मिनिमम किया जाए और कंप्लीट इंसुलेशन हो और इस दौरान पुलिस का स्कॉट गाड़ी भी रहेगी रथ के यात्रे और पीछे एम्बुलेंस और फायर की भी व्हीकल्स का इंतजाम रहेगा तो हम उम्मीद करते हैं कि आम नागरिक और श्रद्धालु हैं इस यात्रा को सुचारू रूप से कर पाएंगे और पिछले साल जैसी कोई दुर्घटना हमारे किसी भी जगहों पे नहीं होगी सर कोई बैरिकेड का इंतजाम करने से अच्छा होता है तो ये जो प्रेस क्लब का रोड है इसमें बहुत ही मतलब क्राउड होता है इस दिन दुकान बढ़ जाता है दोनों साइड में आ, आपकी बात हम लोग जरूर ट्रैफिक और एएमसी से बात करेंगे और अगर जरूरत पड़ेगी तो बैरिकेड्स भी लगाए जाएंगे ठीक আপনারা শুনলেন জেলা শাসকের বক্তব্য রথের কতটুকু উচ্চতা হবে এবং সমস্ত বিষয় পর্যবেক্ষণ বিভিন্ন বিষয় নিয়ে আলোচনা এবং কী কী নিয়ম রয়েছে কী কী নির্দেশিকা রয়েছে তা জানানোর জন্যই আজকের এই গুরুত্বপূর্ণ বৈঠক জেলা পশ্চিম জেলার কার্যালয়ে হয় সেই গুরুত্বপূর্ণ বৈঠক যেখানে জেলা শাসকের উপস্থিতিতে বিভিন্ন বিষয় নিয়ে আলোচনা করা হয় মন্দির এবং সংস্থার কর্মকর্তারা বিভিন্ন বিষয় জানেন পশ্চিম জেলার জেলা শাসক ডক্টর বিশাল কুমার সমস্ত নিয়ম তুলে ধরেন মন্দির কর্তৃপক্ষ বিভিন্ন সংস্থার সদস্যদের সামনে নিয়ে নিচে ছোট্ট একটি বিজ্ঞাপন বিরতি সঙ্গে থাকুন